हेलो, वेलकम टू अरविंद सिंह एकेडमी। हम लोग इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं और ये वीडियो लेक्चर नंबर 8 है। आई होप आपने पहले 7 लेक्चर जरूर देखी होगी, और अगर नहीं देखी है तो जरूर उसे पहले देखें, फिर इस लेक्चर का आनंद उठाएं। इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं एनिमल हस्बेंड्री। The topic which we are going to discuss today, that is animal husbandry, and I hope you have already watched part 1 to part 7 before watching this part 8. Now, in this lecture, what we are discussing, as I said, animal husbandry. ये क्या होता है animal husbandry? Animal husbandry is all about the management of animals. What kind of animals? Management of livestock. Livestock means those who are useful animals for us. Useful animals can be two types. One, those who are directly giving the milk and food items, and another like meal, egg, meat, etc. And another type of animals who are not giving directly benefit to us, but they are very useful for agricultural practices, and like bojha dhone mein, like jutai karne mein, plowing mein, carriage ke roop mein, is tarike se wo kaam karte hain. To aise bhi animals hamare liye bahut upyogi hote hain, useful hote hain. To is chapter mein hame basically isi ke bare mein baat karna hai ki what is animal husbandry, aur animal husbandry mein kya kya aata hai. एनिमल हस्बेंड्री में आता है लाइक किसी भी एनिमल को छोटे बच्चे से लेकर के उसे ग्रोन अप होने तक, मैच्योर होने तक उसको रियर करना यानी पालना, उसके बाद उसकी फीडिंग, उसके बाद उसकी ब्रीडिंग, उसके बाद उसकी डिजीज से बचाव, तो ये सारी चीज, फिर उसकी यूटिलिटी, ये सारी मैनेजमेंट जो होती है वो इस टॉपिक के अंदर हमें पढ़ना है। यानी एनिमल हस्बेंड्री इज द मैनेजमेंट ऑफ, द साइंस ऑफ मैनेजमेंट ऑफ लाइव स्टॉक, वी कैन से लाइक दिस। सो व्हाट इज एनिमल हस्बेंड्री, लेट मी राइट हियर। एनिमल हस्बेंड्री इज द साइंस ऑफ एनिमल हस्बेंड्री is the science of, it is the science of, it is the science of management of livestock, that is living animals, right? It includes rearing, feeding, breeding, prevention from disease, and utility of animals, right? So these are the basic work, basic part of the animal management, of the animal husbandry. It is the science of management of livestock. It includes what type of activity? It includes rearing, it includes feeding, it's include breeding, you know, breeding, and it's include prevention from diseases, like this is the prevention from diseases, right? And another is utility of animals, so that is also one of the part. So these are the basic things which we need to discuss in this chapter. And animals are, what kind of animals we have which have different utility. For example, here you can see this is the cow, and cow can be used for giving milk, cheese, butter, etc. and curd.
all these the byproducts of milk. So we can use this cow for this type of products directly and byproducts as well. This is the hen, which is also useful, and hen is useful for giving the eggs and also the chickens. Another kind of, this is a horse. Directly it is not in use for giving this food type of item, but still they are useful for bearing the loads and carriage, useful as a carriage for taking goods from one place to another place. The another age, goat. This is also giving the meat and milk as well. So this is very, very useful. Sheep is another one which is, will be useful for us because it will give so many kind of even say wool and byproducts as well. So this is also useful. There are another kind of animals called dog. This is also useful, although this is not directly, but indirectly they are keeping care of the wealth and human being as well. So they are also very useful, and dogs usually we pet, we have pet. आप लोगों के घर में भी अपने कुत्ते हो सकता है कि पपी या पग या इस तरह के कुछ डॉग वगैरह आपने अलग अलग वैरायटी के अपने घरों में पाल रखे होंगे. तो ये सारा जो सिस्टम है, ये सारा जो केयर है इनके, अब जब आपने रखा होगा अपने घर में, आपने किसी डॉग को या पेट को अगर रखा है, तो आपको पता होगा कि आप उसके क्या करते हैं, उसको पहले अच्छे से देखभाल करते हैं, उसको अच्छा से खिलाते हैं, उसको अच्छा से ग्रोन अप कराते हैं, और उसको किसी भी बीमारी को होती है या बीमारी लगने की कोई ऐसी लगती है कि कोई बीमारी इसको हो जाएगी, तो आप उसे डॉक्टर से दिखाते हैं, उसकी केयर करते हैं, और फिर अगर कोई यूटिलिटी लायक है तो उसकी यूटिलिटी को भी इंश्योर करते हैं. तो ये सारी चीजें हमें एनिमल हस्बेंड्री में सीखना है. ठीक है. सो व्हाट इज द नीड ऑफ एनिमल हस्बेंड्री, लेट मी डिस्कस नीड ऑफ एनिमल हस्बेंड्री. नीड ऑफ एनिमल हस्बेंड्री husbandry. When one farmer has one cow, he can take care of his cow, there is no issue. But if you want to keep 100 cows, suppose like this, then you have proper management system for rearing of each and every individual cow and take care of each and every individual. So there is a need of management of taking care of all those cows which one has kept, and a proper shelter should be there, a proper place should be there, and all these requirements should be there, proper food, proper shelter, proper water, proper rearing, everything, proper care. So a lot of managements and lot of people are required for taking care of all these cows, and their utility for utility product, for their utility of milk and their byproduct they can use, but if and only if they have taken care of all these cows properly. So इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने एक काऊ पाल लिया तो उसको भी ध्यान तो रखना होता है, लेकिन अगर आपने बहुत सारा काऊ रख लिया है तो आपको एक प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम की जरूरत होगी. तो अब सवाल यह है कि एनिमल हस्बेंड्री की जरूरत क्या है, ऐसी मैनेजमेंट सिस्टम, ऐसी साइंस की जिसमें मैनेजमेंट सिस्टम सिखाते हैं एनिमल हस्बेंड्री को, इसकी जरूरत है क्यों? क्योंकि हमारे देश में अब देखिए पॉपुलेशन लगातार बढ़ता जा रहा है, तो हर एक आदमी चाय पीना चाहता है, दूध पीना चाहता है, कॉफी पीना चाहता है, मिल्क शेक पीना चाहता है, बनाना शेक पीना चाहता है, जो भी है आपको. तो इस तरह से डिमांड बढ़ रही है, हर चीज की डिमांड बढ़ रही है. कोई चिकन खाना चाहता है, कोई फिश खाना चाहता है, कोई मीट खाना चाहता है. तो इंक्रीजिंग द डिमांड, एंड टू मीट दैट डिमांड यू नीड ए प्रॉपर सप्लाई ऑफ चेन ऑफ सप्लाई. सो आपको जितनी ज्यादा से ज्यादा जरूरत होगी, तो ये जो ग्रोइंग डिमांड हो रही है, ज्यादा से ज्यादा लगातार आने वाले टाइम में इंक्रीज कर रहा है डिमांड, और ये डिमांड की सप्लाई करने के लिए हमें जरूरी है कि हम जो एनिमल हैं हमारे पास, या अगर नहीं है तो उसको इंक्रीज करने के लिए, उसको जो चैलेंजेज है, जो रिक्वायरमेंट है, जो फ्यूचर में जनरेट होने वाली है या अभी प्रेजेंट जनरेट जो हो रही है, उसको पूरा करने के लिए प्रॉपर मैनेजमेंट चाहिए. प्रॉपर मैनेजमेंट में अब क्या क्या आएगा,
कि इसकी एक ये जरूरत है कि हम इसको प्रॉपर एक गाइडलाइन होनी चाहिए, जिस गाइडलाइन के जरिए इसको प्रॉपर अरेंज किया जाए, प्रॉपर सेट किया जाए और अवेयरनेस फैलाई जाए कि इनको पालना कैसे है, इनकी रियरिंग कैसे होनी है, इनके प्रॉपर फीड क्या होना चाहिए, फीडिंग क्या होनी चाहिए, और इसके अलावा इनके जो प्रोबेबल डिजीजे जो हो सकते हैं उसके बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए, ताकि अगर डिजीज हो तो उसका जल्दी जल्दी इलाज किया जा सके और बाकी एनिमल्स में, बाकी जो कैटल्स हैं उनमें ये बहुत ज्यादा ना फैले, तो एक ये भी अवेयरनेस होनी चाहिए। तो इसलिए इन सब का व्यवस्था करने के लिए हमें एक मैनेजमेंट सिस्टम की जरूरत है, जिसको हम एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। दूसरा कि ये जो इसकी यूटिलिटी होती है, जो प्रोडक्ट होते हैं जैसे मिल्क है और इसका बाई प्रोडक्ट है, इसका यूटिलाइजेशन प्रॉपर कैसे किया जाए, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कैसे किया जाए, इसके लिए भी हमें एनिमल हस्बेंड्री की जरूरत है ना। तो एनिमल हस्बेंड्री की जरूरत है क्यों, ये बात पहले समझते हैं, ठीक है। व्हाट इज द नीड ऑफ, लेट मी राइट हियर फ्यू पॉइंट्स। पहला पॉइंट आप लिख सकते हैं, टू मीट द इंक्रीजिंग डिमांड, इंक्रीजिंग डिमांड ऑफ मिल्क, एग्स, मीट एटसेट्रा, वी नीड अ प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम, मैनेजमेंट सिस्टम टू फुलफिल, प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम, राइट, इतना लिख सकते हैं। इट गिव्स प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम, प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम फॉर रियरिंग एनिमल्स by systematic approach, systematic approach, ठीक है। तीसरी बात ये हो सकती है कि इसकी जरूरत इसलिए हुई है कि it gives the proper management system, management system of waste product, वेस्ट प्रोडक्ट लाइक डंग, राइट ना। इट गिव्स द प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम ऑफ द वेस्ट प्रोडक्ट डंग, यूरिन एटसेट्रा, यूरिन एटसेट्रा। इट गिव्स द प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट ऑफ द एनिमल्स, एनिमल्स, राइट। तो ये जो है, ये इतनी बड़ी संख्या में जो आप देख रहे हैं कि गायों को पालने का डेयरी जो डेवलप की जाती है, अगर हम प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम ना रखें तो यहीं पे सोचिए कि इतनी सारी काउ जो है, इनका डंग जो होगा, यूरिन होगा, उनकी प्रॉपर डिस्पोजल सिस्टम ना हो, प्रॉपर उसकी यूटिलाइजेशन ना हो, तो क्या होगा, इन्हीं से बहुत सारी बीमारियां फैल जाएगी और इनको जो है तरह तरह की बीमारियां हो सकती है। तो एक तो इसकी यूटिलिटी जो आउटपुट है उसका प्रोजेक्ट, प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम यूटिलाइजेशन के नए नए चैनल्स लाइक जब मिल्क का है, तो मिल्क के साथ जो बाई प्रोडक्ट है उनका यूज, मीट है या एग है या फिश है एक्सेट्रा, तो ये सब का भी सिस्टम होना चाहिए। दूसरा, इसके वेस्ट प्रोडक्ट जो है कैटल्स के, उनका भी एक प्रॉपर डिस्पोजल सिस्टम होना चाहिए, मैनेजमेंट सिस्टम होना चाहिए, वेदर यू आर गोइंग टू यूज इट एज ए ऑर्गेनिक मैन्योर और you are going to waste it or you are going to use it for burning and burning and giving, taking the energy, making the food as well. कुछ लोग cow dung को क्या करते हैं कि उसको केक बनाते हैं, और केक बनाने के बाद क्या होता है, cow dung केक, और उसको फिर क्या करते हैं, केक नाम से आपके मुंह में पानी आ रहा होगा लेकिन ये केक खाने वाली नहीं है, काउ डंग केक बनता है, और ये केक जो होता है वो जला करके और उस पर खाना बनाया जाता है, तो ये भी एक सिस्टम है और उसको भी यूटिलाइज किया जा सकता है। तो इस तरीके से इसकी जरूरत पड़ती है कि एनिमल हस्बेंड्री की जरूरत इसलिए पड़ रही है। अब सवाल ये है कि इनको हम जो नया सिस्टम हमारा डेवलप हो रहा है कि हम नया
एनिमल हस्बेंड्री के जरिए इसकी प्रॉपर यूटिलाइजेशन और प्रॉपर केयरिंग करें तो कैसे करें, ठीक है, तो उस पर बात करते हैं। तो जैसे सब तरह के अलग अलग जो कैटल हैं उनकी फार्मिंग के लिए अलग अलग तरह के मैनेजमेंट सिस्टम भी चाहिए और अलग अलग तरह की रिक्वायरमेंट भी है। सबके अलग अलग इनहैबिटेंट्स हैबिटेट्स होते हैं और इसलिए उसके हिसाब से उसको मैनेज करना पड़ता है। लेकिन सबसे पहले हम ये देखना चाहते हैं कि आखिर इससे फायदा क्या होगा, व्हाट इज द एडवांटेजेज ऑफ एनिमल हस्बेंड्री। सो लेट मी राइट हियर एडवांटेजेज ऑफ एनिमल हस्बेंड्री, देन वी विल कम बैक टू दिस पॉइंट। सो एडवांटेजेज ऑफ एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है, ये देखते हैं कि क्या एडवांटेज है एनिमल हस्बेंड्री के। तो जो सबसे पहला एडवांटेजेज मुझे समझ आती है वो ये है, एनिमल हस्बेंड्री कैन यील्ड हाई प्रोडक्शन, हेल्पफुल इन can be helpful in producing high quality product and increase the yield. Increase the yield of output. Increase the yield, simply. Increase the yield. Right ना? क्या? जैसे ये देखेंगे, ये पूरा मैनेजमेंट सिस्टम है, ये भी एक मैनेजमेंट ही है। पहले क्या होता था कि हाथ का उपयोग करके लोग गाय के दूध निकालते थे, और अब ये देखिए जर्मन का ये एक सिस्टम है जिस सिस्टम के जरिए क्या है कि पूरी की पूरी काउ लगी पड़ी हैं और इनके साथ सब में एक मशीन लगा हुआ है, एक पाइप लगी हुई है, सक्शन पाइप, जो कि इनके जो ये है, ये पूरा यह देख रहे हैं सब काउ के ये लगा हुआ है, और ये क्या करता है कि पूरा पाइप जो है वो लग करके और सारा इनका मिल्क निकाल करके और इस पूरे पाइप के जरिए, सब में पाइप लगी हुई है सब जगह, ये पाइप के जरिए बाहर ट्रांसफर हो जाता है, जाकर के सीधे लोड हो जाता है। तो इसका मतलब है कि एक मैनेजमेंट ही है जिसका कि जो काम मिलकर के 50-100 आदमी कर सकते थे वो ये मशीनें कर सकती हैं, और विद इन मिनट या 10 मिनट के अंदर कह सकते हैं कि लगभग 100 गाय यहाँ पे इस सिस्टम के अंदर 100 गायों का दूध निकाला जा सकता है। तो ये एनिमल हस्बेंड्री से ही आता है, ऐसे नहीं आएगा, ये एक हाई क्वालिटी का, इसमें देखिए ये मशीन से निकाला जा रहा है, सफाई कितनी है, तो इसमें क्या होगा कि इसमें जो बैक्टीरिया या जर्म्स आते हैं, जैसे हाथ गंदे हैं या इस तरह का जो दूध निकालने वाले हैं या वहाँ पे डंग वगैरह किस तरह का लगा हुआ है, प्रॉपर उसकी वास नहीं हो पाई है, तो इस तरीके से बैक्टीरिया वगैरह आने का जो चांसेज होता है वो भी इसमें खत्म हो जाता है। फिर ये दूध निकलता है तो इसको हाई टेम्परेचर पे से पास कराया जाता है ताकि इसमें जर्म और बैक्टीरिया जो भी हों वो सारे के सारे मर जाते हैं। तो इस तरीके से एक तो ये जो है वो क्या करता है एनिमल हस्बेंड्री से हाई क्वालिटी प्रोडक्शंस की प्रोडक्शन हो पाती है, और दूसरा जो है इसके यूज से जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम बढ़ सकती है। द हाई सो एनिमल हस्बेंड्री गिव्स प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ एनिमल्स, मैनेजमेंट ऑफ डोमेस्टिक एनिमल्स यू नो, सो दैट विल हैपन। एंड द लास्ट वन इज यू कैन राइट द थर्ड पॉइंट एज इट इज हेल्पफुल फॉर फार्मर्स, हेल्पफुल फॉर फार्मर्स farmers to increase income and raise their standard of life.
right? So that is possible. So that is also very, very useful things and which can be done by animal husbandry. So these are the few advantages which you may learn, right? कि ज्यादा इनकम होगी तो उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है वो थोड़ी हाई हो जाएगी और इस तरीके से उनको फायदा होगा, ठीक है? तो अब बात करते हैं कैटल फार्मिंग की। और कैटल फार्मिंग में बेसिकली दो पर्पस से, जैसे कि हमने शुरुआत में ही बताया था कि दो पर्पस से हम कैटल फार्मिंग करते हैं। एक तो कि जो मिल्क यील्डिंग एनिमल्स होते हैं, जो मिल्क प्रोड्यूस करते हैं, और दूसरा जो कि खेती के कामों में, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में वर्क करते हैं। तो इस तरीके से कैटल फार्मिंग का बेसिकली दो ही पर्पस है, इधर मिल्क प्रोड्यूसिंग और वर्किंग एज ए इन एग्रीकल्चरल फील्ड। सो देयर आर टू टाइप ऑफ कैटल फार्मिंग वी कैन हैव, देयर आर टू टाइप ऑफ कैटल फार्मिंग, लेट मी राइट, कैटल फार्मिंग फार्मिंग राइट, टू टाइप ऑफ एनिमल्स, वन दोज हु कैन यील्ड मिल्क, मिल्क प्रोड्यूसिंग, एंड अनदर इज वर्क इन एग्रीकल्चर फील्ड, एग्रीकल्चरल फील्ड, वर्क इन एग्रीकल्चरल फील्ड, राइट ना? सो दो तरह के एनिमल होते हैं एग्रीकल्चरल चरल फील्ड, तो दो तरह के एनिमल्स होते हैं। मिल्क प्रोड्यूसिंग एलिमेंट में भी, एनिमल्स में भी कई तरह के एनिमल्स हैं, लाइक आप कह सकते हैं मेनली कि काउ, गोट, राइट, कैमल, ये ना कैमल, बुफेलोज, राइट ना, बुफेलोज। तो इस तरह से ये सारे एनिमल्स जो हैं वो मिल्क प्रोड्यूसिंग होते हैं। बट इनको दो भागों में हम बांट सकते हैं कि इंडिया में जो मिल्क प्रोड्यूसिंग एनिमल्स होते हैं इनको कहते हैं मिल्च, इनको कहते हैं मिल्च एनिमल्स, मिल्च एनिमल्स, एनिमल्स ये जो है दीज आर मिल्क प्रोड्यूसिंग एनिमल्स, वो कहते हैं मिल्क प्रोड्यूसिंग एनिमल्स, प्रोड्यूसिंग एनिमल्स, ठीक है, ये मिल्च एनिमल्स कहे जाते हैं। और दूसरा जो एग्रीकल्चर फील्ड में काम करते हैं लाइक, इनको डेयरी एनिमल्स भी कहते हैं, तो ये डेयरी एनिमल्स, दैट इज डेयरी एनिमल्स, डेयरी एनिमल्स, एनिमल्स भी कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये मिल्क प्रोड्यूसिंग एनिमल्स होते हैं। ये सारी फीमेल वर्जन है सबका, इनका मेल वर्जन जो है वो क्या करता है, वो वर्क इनपुट देता है, वर्क एज लेबर, वर्क इन एग्रीकल्चर फील्ड एज लेबर। फॉर एग्जांपल द मेल ऑफ दिस ऑफ काउ इज कॉल्ड ऑक्स, ऑक्स यू नो, एंड द मेल बुफेलो इज आल्सो देयर, बुफेलो राइट, सो दीज आर आल्सो बुफेलो, यस राइट, बुफेलो, दे आर वर्किंग इन एग्रीकल्चर फील्ड एंड दे आर कॉल्ड, दे आर नॉट गिविंग द मिल्क, सो दे आर कॉल्ड ड्रॉट एनिमल्स, ड्रॉट एनिमल्स राइट, इनको ड्रॉट एनिमल्स कहते हैं। दे आर वर्किंग इन एग्रीकल्चर फील्ड फॉर वर्किंग लाइक फॉर कैरिज, प्लॉइंग एंड कैरिज, कैरियर्स, कैरियर्स, दे आर वर्किंग इन प्लॉइंग एंड कैरियर्स राइट, सो दीज आर द टू बेसिक वर्क विच दे डीड ड्यूरिंग दिस देयर लाइफ। सो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये काउ जो है, ये भैंस है, भैंस जिसको कहते हैं वो फैलो, गोट है, ये सब क्या है, ये सब जो है मिल्च कहेंगे एलिमेंट्स, ये मिल्च एनिमल्स है क्योंकि ये सारे के सारे क्या है, ये मिल्क प्रोड्यूस करते हैं, मिल्क प्रोड्यूस करते हैं, ये मिल्क प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए इनको हम कहते हैं मिल्च एनिमल्स। और ये भी है, ये मिल्च एनिमल्स है क्योंकि ये सारे के सारे क्या करते हैं, मिल्क प्रोड्यूस करते हैं। अब जो ड्रॉट एनिमल्स हैं वो कैसे हैं, जैसे ये देखिए क्या कर रहा है, ये कैरिज का काम कर रहा है,
यहाँ से ये बोझ ढो रहा है खेतों में से जो और भी वेस्टेज होंगे कॉटन को यहाँ लेकर के और जा रहे हैं। तो ये क्या है, दीज आर कॉल्ड ड्रॉट एनिमल्स, ड्रॉट एनिमल्स राइट, एनिमल्स दे आर यूज फॉर यूजिंग फॉर प्लॉविंग एंड एज ए कैरियर राइट ना, लोड कैरियर। तो इस तरीके के ये ड्रॉट एनिमल्स होते हैं। और तो ये जो एनिमल्स होते हैं इनकी ब्रीडिंग होती है, और ब्रीड ऑफ एनिमल्स राइट ना, ब्रीड ऑफ एनिमल्स, ये उनकी ब्रीड अलग अलग होती है। एक होती है, दो तरह की ब्रीडिंग होती है, एक होता है इंडियन और लोकल ब्रीड, लेट मी राइट हियर, इंडियन और लोकल ब्रीड, इंडियन और लोकल, लोकल ब्रीड ब्रीड, और दूसरा होता है एक्जोटिक, एक्जोटिक और फॉरेन ब्रीड, फॉरेन ब्रीड ठीक है। ये दो तरह की ब्रीडिंग होती है। इंडियन ब्रीड में कौन सा है एनिमल्स, उनके बारे में बात करते हैं। ये जैसे है रेड सिंधी, रेड सिंधी, साहीवाल, साहीवाल, ये सब जो है वो इंडियन ब्रीड है। ये क्यों सिलेक्ट किए जाते हैं, क्योंकि दे हैव हाई रेजिस्टेंस ऑफ अगेंस्ट द डिजीज, दे हैव आर सिलेक्टेड एज दे हैव हाई रेजिस्टेंस ऑफ, हाई रेजिस्टेंस अगेंस्ट डिजीज, अगेंस्ट डिजीज, डिजीज राइट ना, हाई रेजिस्टेंस अगेंस्ट डिजीज, तो इसलिए इनको रखते हैं, इसलिए इनको सिलेक्ट करते हैं राइट ना। तो ये सब जो है रेड सिंधी और साहीवाल, ये इंडियन ब्रीड है। लेकिन इनमें एक डिमेरिट है, डिमेरिट क्या है कि इनकी लैक्टेशन पीरियड जो होती है वो बहुत शॉर्ट होती है। लैक्टेशन पीरियड का क्या मतलब है, लैक्टेशन पीरियड जो होती है इनकी, लैक्टेशन पीरियड इनकी शॉर्ट होती है, लैक्टेशन पीरियड यानी दूध देने का जो टाइम होता है वो बहुत कम होता है, बहुत लंबा नहीं होता। लेकिन जो फॉरेन एक्जोटिक जो ब्रीड होती है, ये जो एक्जोटिक ब्रीड है, इनकी जो फॉरेन ब्रीड है, ये फॉरेन ब्रीड का जो लैक्टेशन पीरियड होता है, दे उनका फॉरेन, जैसे जर्सी, जर्सी, जर्सी ब्राउन स्विस, ये जो है ये फॉरेन ब्रीड्स है। अब ये क्यों सिलेक्ट किए जाते हैं, दे आर सिलेक्टेड, दे आर सिलेक्टेड फॉर मिल्क यील्डिंग एनिमल्स, फॉर पेट, फॉर मिल्क यील्डिंग एनिमल्स सिलेक्टेड बिकॉज, सिंपली राइट हियर, सिलेक्टेड बिकॉज दे हैव, बिकॉज दे हैव लॉन्ग लैक्टेशन पीरियड, बिकॉज दे हैव लॉन्ग लैक्टेशन, लैक्टेशन पीरियड, लैक्टेशन पीरियड यानी दूध देने का, एक बार जब वो दूध देना शुरू करती है तो काफी लंबे समय तक दूध देती है। एंड ऑल्सो द अमाउंट ऑफ मिल्क इज मोर, यील्डिंग इज मोर एंड देयर फॉर जर्सी, जर्सी जो गाय होती है वो लगभग एक बार में 40-40 लीटर तक दूध देती है, जबकि इंडियन जो मिल्क काऊ है वो इतना ज्यादा दूध नहीं देता, 2 लीटर से 5-7-10 लीटर तक दूध देती है, इससे ज्यादा दूध नहीं देती यूजुअली। तो इसलिए इनकी लैक्टेशन पीरियड चूंकि लंबा होता है, एक बार गाय अगर किसी बच्चे को जन्म दिया, ब्रीडिंग हुई या उसमें रिप्रोडक्शन हुई, तो फिर उसके बाद जो दूध देने का सिलसिला शुरू होता है वो काफी लंबे समय तक, 8 महीना, 10 महीना, साल तक चलता है, जबकि इंडियन में है वो 2 से 4-6 महीने तक मैक्सिमम, इससे ज्यादा नहीं चलता। तो इसलिए इनकी लैक्टेशन पीरियड ज्यादा होने की वजह से ये ज्यादा पॉपुलर है और इसको लोग ज्यादा पालते हैं। लेकिन इसके साथ ये भी एक डिमेरिट है, बिकॉज दे आर इनहेबिटेंट ऑफ फॉरेन लोकेशन, इसलिए इंडियंस
जो एनवायरनमेंट है इसमें ज्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं होता इनको, इसलिए इनको जहां भी रखा जाता है वहां ठंडे रखा जाता है। कुछ लोग एसी वगैरह की व्यवस्था करते हैं। सुना है कि जो हमारे लालू प्रसाद यादव जी हैं उनके जो गाय जो उन्होंने पाल रखी थी तो उसमें प्रॉपर एसी वगैरह लगी हुई थी। और भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कि ऐसी व्यवस्था करते हैं, और करना भी चाहिए क्योंकि उनको कंफर्ट नहीं रहेगा तो अच्छा नहीं रहेगा। तो इस तरीके से उनको, चूंकि वो यहाँ के नहीं है, वो उन क्लाइमेट की है जहाँ पे कोल्ड रहता है, इसलिए उनको यहाँ रहने में दिक्कत होती है। तो उनको तरह तरह की डिजीज भी होती है। और जो इंडियन एनवायरनमेंट से इंडियन क्लाइमेट के जो नस्ल है जो ब्रीड है उनको ज्यादा इतनी सारी दिक्कतें नहीं होती, बिकॉज वो यहीं से ब्रॉट अप। ठीक है, तो इस प्रकार से कुछ और भी नस्लें हैं जिनके बारे में आप, इंडियन नस्लें हैं, ये साहीवाल और सिंधी, रेड सिंधी ही नहीं है, और भी नस्लें हैं जो बहुत पॉपुलर हैं अमंग द फार्मर्स एंड अमंग द दोज हु आर कीपिंग दिस डेयरी एनिमल्स। सो लाइक दीज आर द प्रोडक्ट्स लाइक सिंधी, व्हाट वी हैव डिस्कस, साहिवाल, ये इस तरह की गायों को साहिवाल कहते हैं, सिंधी कहते हैं। एंड थारपारकर होती है, ये इस तरह की गाय थारपारकर होती है, क्योंकि एक ब्रीड, एक हरियाणा ब्रीड है जो ना हरियाणा के नाम से ही जानी जाती है, हरियाणा ब्रीड। और ये गाय जो है ये भी बहुत दूध देती है। ओंगोलो होती है, ये कास्कराज, सीर, बरांगूर एंड कसोली। सो ये जो है ये अलग अलग ब्रीड है जो कि सब इन देसी गायों की ब्रीड है, और ये सारी गाय इंडिया में ही मिलती हैं और ये अच्छी दूध देने में भी हैं। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि इनका जो लैक्टेशन पीरियड होता है वो कम होता है। तो इन सब गायों को रखने के बाद इनकी मेंटेनेंस भी होनी चाहिए। तो मेंटेनेंस के लिए क्या करते हैं, मेंटेनेंस कैसा होना चाहिए, तो मेंटेनेंस ऑफ कैटल सेल्टर, सेल्टर। ठीक है, किस तरह का सेल्टर में इसको रखा जाना चाहिए, एक तो प्रॉपर क्लीन होना चाहिए, प्रॉपर क्लीन क्लीन सेल्टर होना चाहिए, सेल्टर होना चाहिए। दूसरा, इसमें वेंटिलेशन होना चाहिए, प्रॉपर वेंटिलेशन, वेंटिलेशन लेसन होनी चाहिए। एंड सेड टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम एक्सट्रीम हॉट और कोल्ड एंड रेन एज वेल, रेन एज वेल एटसेट्रा। ठीक है, हॉट और कोल्ड एंड रेन, तो इस तरह से इनपे एक प्रॉपर वेंटिलेशन होनी चाहिए। तीसरा, जो इसमें इनका जो जगह होता है, फ्लोर शुड बी विथ स्लोपिंग, फ्लोर शुड बी स्लोपिंग स्लोपिंग सो दैट इट कैन बी वॉश्ड एंड केप्ट ड्राई टाइम टू टाइम, टाइम टू टाइम। तो ये होना चाहिए कि टाइम टू टाइम उसको वॉश कर सके, धो सके और उसको साफ रख सके। दूसरा, द प्रॉपर री प्रॉपर रिमूवल ऑफ डेड स्किन, हेयर हेयर एटसेट्रा एंड वॉशिंग ऑन रेगुलर बेसिस, टू कीप देम हेल्दी, टू कीप हेल्दी, हेल्दी। तो ये सारी चीजें होनी चाहिए, प्रॉपर मेंटेनेंस होनी चाहिए, प्रॉपर
परसेंट होना चाहिए। अब बात आ गई फूड पे कि हम क्या खिलाएं उनको, खिलाना क्या चाहिए। तो उनके खाने में दो तीन तरह की चीजें होनी चाहिए, क्या क्या खिला सकते हैं और क्यों खिलाना चाहिए, क्या कैसे खिलाना चाहिए, ये बात हमें ध्यान देना है। तो फूड की बात करते हैं कि व्हाट इज द टाइप ऑफ फूड वी नीड टू सप्लाई, और वी कैन से फूड रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट ऑफ डेयरी एनिमल्स, ऑफ डेयरी एनिमल्स, डेयरी एनिमल्स, एनिमल्स राइट, फूड रिक्वायरमेंट्स ऑफ डेयरी एनिमल्स, एनिमल्स ठीक है। ये फूड रिक्वायरमेंट उनकी किस तरह की होनी चाहिए ये बात हम समझे। तो फूड में तो जो डेयरी एनिमल्स होते हैं इनकी फूड रिक्वायरमेंट भी दो तरह की होती है, एक होती है फॉर देयर मेंटेनेंस, फॉर मेंटेनेंस, मेंटेनेंस राइट, एंड एक होता है फॉर मिल्क प्रोड्यूसिंग, मिल्क प्रोड्यूसिंग ठीक है, मिल्क प्रोड्यूसिंग। अब मेंटेनेंस में किस तरह के होने चाहिए, तो मेंटेनेंस के लिए ये किस तरह मेंटेनेंस क्यों चाहिए, टू कीप देम हेल्दी, कीप देम हेल्दी, हेल्दी टू कीप देम हेल्दी, हेल्दी एंड हेल्दी एंड with full of energy, energy right. Second, milk producing age, milk producing for milk producing to increase the milk production, that is in milk production during lactation period, lactation period जब दूध दे रही होती है तब उनके दूध की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए चाहिए। तो ये क्या होता है, अब दूध की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए जो हमें चीज चाहिए उसमें प्रोटीन का होना बहुत जरूरी है। तो इस तरीके से जो इनका फूड है वो दो तीन तरह कैटेगरी में बांटा जा सकता है, एक जो रफेज हो जिसमें फाइबर्स ज्यादा हो और उसको इस्तेमाल किया जाता है इनके खाने के लिए जिसमें फाइबर बहुत ज्यादा हो उसको कहते हैं रफेज। सो मेंटेनेंस के लिए रफेज का होना बहुत जरूरी। तो जो पहली टाइप का कहा कि रफेज होना चाहिए, रफेज इसमें क्या होता है, दे कंटेन्स, रफेज दे कंटेन, they contain high fibers, fibers and less nutrition, less nutrients, nutrients like for example green fodder, fodder right, legumes green fodder, ये जो आप देख रहे हैं ये जो गाय खा रही है ये वाला ग्रीन फोडर है, ये पूरा काट के यहाँ पे रखा हुआ है छोटे छोटे पीस में, ये ग्रीन फोडर है, ये है ग्रीन फोडर ठीक है, ये होता है हरी घास और इस तरह का। दूसरा जो इसमें चीज आता है साइलेज एंड लेग्यूम्स, ये भी होते हैं जो कि इसमें फाइबर बहुत ज्यादा होता है और न्यूट्रिशन कम होता है। दूसरा होता है टाइप का चीज जो इनको खाने के लिए दिया जाता है होता है कॉन्सेंट्रेट्स, कॉन्सेंट्रेट्स इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है दे कंटेन लेस फाइबर, सॉरी दे कंटेन लेस फाइबर, लेस फाइबर एंड high protein, high protein, protein, less fiber and high protein. For example,
ग्राम, मेज, बाजरा एटसेट्रा, तो ये सब जो है ये हाई प्रोटीन होता है। अब इन्हीं सबको मिला करके एक अब नया कारखानों में बनाया जाता है इस तरह का चीज, जिसमें ये सब कुछ का मिक्सचर दिया जाता है और जो गाय जो लैक्टेशन पीरियड उनका चल रहा होता है तो इस तरह से ये फूड आइटम्स उनको डिलीवर किए जाते हैं, जिसमें और भी ज्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलाया जाता है ताकि हाई यील्ड प्रोडक्शन हो सके मिल्क का और उनका लैक्टेशन पीरियड भी थोड़ा सा इंक्रीज कर सके, तो ऐसा ये दिया जाता है। तो ये सारा चीज इन्हीं का बना हुआ होता है, अब कमर्शियली इसको प्रोड्यूस किया जाता है ताकि लोगों को मिल सके और शहरों में जो न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं मिलता है वो मिल सके। अब सवाल ये आता है कि इस तरह की तो हमने फूड की बात कर ली, सबकी बात कर ली और कैसे उसकी मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज किया जाए, अब सवाल है कि इनको डिजीज भी होती है तो उस पर भी कंट्रोल करना पड़ेगा, डिजीज कंट्रोल भी होना चाहिए, प्रिवेंशन जिसकी हमने बात की थी शुरुआत में, तो कंट्रोल ऑफ डिजीज, सो डिजीज कंट्रोल, डिजीज कंट्रोल, कंट्रोल कैसे करेंगे, किस तरह की डिजीज होती है, तो मेनली इसको दो तरह की डिजीज होती है, एनिमल्स को दो तरह की डिजीज होती है, जो पेट एनिमल्स हैं कैटल्स हैं उनको दो तरह की डिजीज होती है, एक होता है इंटरनल एक्सटर्नल पैरासाइट्स, एक्सटर्नल पैरासाइट्स पैरासाइट्स, और दूसरा होता है इंटरनल पैरासाइट्स, इंटरनल पैरासाइट्स, ठीक है। तो ये दो तरह के पैरासाइट्स होते हैं और इनसे डिजीज होती है तरह तरह की, जैसे लीस, माइट्स, ये सब होते हैं, दे लीव ऑन स्किन, दे लीव ऑन स्किन ऑफ एनिमल्स, स्किन ऑफ एनिमल्स, एनिमल्स, दे लीव ऑन स्किन ऑफ एनिमल्स, राइट ना। तो इस तरीके का ये जो पैरासाइट्स होते हैं ये बाहर रहते हैं स्किन पे, और इस तरीके के पैरासाइट्स जो होते हैं बाहर के स्किन को खराब करते हैं और डिजीज प्रोड्यूस करते हैं, डिजीज फैलाते हैं। इंटरनल पैरासाइट्स होते हैं वो होते हैं वॉर्म्स, दे लीव इनसाइड, दे लीव इनसाइड इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन स्टोमैक मैक एटसेट्रा, एंड दे डैमेज डैमेज लीवर ऑफ एनिमल्स, तो इनकी वजह से भी बीमारियां होती है, ठीक है ना। अपार्ट फ्रॉम दिस दे आर सफरिंग विथ, दे आर सफरिंग विथ, सफरिंग विथ इफेक्ट ऑफ सफरिंग विथ डिफरेंट डिजीजेस, सॉरी सफरिंग विथ डिफरेंट डिजीजेज, डिजीजेज कॉज ऑफ वायरस एंड बैक्टीरिया, बैक्टीरिया बैक्टीरिया विच कम्स अलॉन्ग विथ फूड वाटर और सब अदर इन कॉन्टेक्ट विथ अदर एनिमल्स, सो दीज आर सब फ्यू डिजीज, सो वी नीड टू कंट्रोल द डिजीज एज वेल, एंड आई होप यू गॉट दिस पॉइंट, व्हाट द नीड ऑफ एनिमल हस्बेंड्री and what type of taking care of during the animal husbandry, what we learn, what type of management is required, किस तरह की management की जरूरत होती है अगर किसी animal को cattle की farming करनी है तो ये cattle farming में ये सारी बातों का ध्यान रखना होता है, ठीक है। अब अगली क्लास में हम फिर बात करेंगे कि पोल्ट्री फार्मिंग में क्या क्या बातें होती है, उसकी क्या एडवांटेजेज है, उसमें क्या क्या बातों का ध्यान रखना होता है, पोल्ट्री फार्मिंग कैसे होती है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच, अगली क्लास में फिर हमारी मुलाकात होती है, गॉड ब्लेस, कीप वॉचिंग एंड सब्सक्राइब आवर चैनल एज वेल।